अफगान ट्रांजिट ट्रेड की बहाली का मरहलावार तरीक़ाकार जारी कर दिया गया है। इब्तदाई तौर पर चमन के रास्ते ट्रांजिट ट्रेड बहाल की जाएगी। पहले मरहले में वो 9 गाड़ियाँ क्लियर की जाएंगी जो फ्रेंडशिप गेट बंद होने पर वापस भिजवाई गई थी। दूसरे मरहले में नेशनल लॉजिस्टिक्स सेल NLC से वापस 74 गाड़ियों का अमल मुकम्मल किया जाएगा, जबकि तीसरे मरहले में हॉल्टिंग यार्ड की 217 गाड़ियों को सरहद पार करने की इजाज़त दी जाएगी। डायरेक्टोरेट ऑफ ट्रांजिट ट्रेड के नोटिफिकेशन के मुताबिक वापस आने वाली गाड़ियों की सख्त मॉनिटरिंग की जाएगी।